नमस्कार फ्रेंड्स, मैं हूं डॉक्टर अर्पित जैन, स्पर्श वेलनेस क्लिनिक इंदौर से। और आज हमारे साथ है पवन जी। जी सर, क्या परेशानी थी आपको? मेरा बैक बहुत स्ट्रेन था आफ्टर टेनिस प्लेइंग और एग्रेसिव वॉकिंग से ठीक है। कितने समय से ये परेशानी थी आपको? फॉर लास्ट 15-20 डेज। ठीक है। अभी जैसे आपका ट्रीटमेंट हुआ है तो अब कैसा है पेन आपका? इट इज़ वेरी मच रिलीव्ड ओके, टू द 90% एक्सटेंट। ठीक है। और पहले आपको क्या क्या करने में परेशानी आ रही थी? पहले मेरे को स्टैंडिंग में दिक्कत थी, 5 मिनट से ज़्यादा खड़े नहीं रह सकते, ठीक है, बाइक चला नहीं सकते, ठीक है। कोई इशू था। और अब कितना इम्प्रूवमेंट है आपको? नहीं, अभी मैं कर पा रहा हूँ आराम से। सारी एक्टिविटीज़ आप कर पा रहे हैं? 1-1.5 घंटा आराम से खड़ा भी रह सकता हूँ। ठीक है। आपने इसके लिए और कहीं भी दिखाया था क्या डॉक्टर्स को? हाँ, मैंने दिखाया था, क्या बोल रहे फिजियो हैं? को दिखाया था। हाँ, 5 डेज़ का ट्रीटमेंट था, बट मुझे कुछ ऐसा लगा नहीं, कॉन्फिडेंस आया नहीं था। ओके, ठीक है। अब जैसे आप यहाँ पर आए थे तो यहाँ का पता कैसे चला था आपको? थ्रू अ फ्रेंड और थ्रू गूगल ऑल्सो। ओके, बट एक फ्रेंड ने एंडोर्स किया तो मैं आ गया, ठीक है। तो उन्होंने क्या बोला था कि आपको क्यों आना चाहिए यहाँ पर? क्योंकि आप स्पाइन के स्पेशलिस्ट हैं। जी। तो आपको जो आप आए तो आपको जो रिलीफ मिला उससे आपको लगा कि आप सही जगह आए? हाँ, बिल्कुल सही है। आप संतुष्ट हैं ट्रीटमेंट से? यस। ठीक है। अब आपकी एक्टिविटीज़ देखते हैं। आगे खड़े होंगे, आगे झुकेंगे, पालती बनाएंगे, ठीक है। सारी चीज़ें आप करके देखें, ठीक है। अब बैठ के पालती बना के बैठिए, आप यहीं पर आ जाए। ठीक है, ओके, हैप्पी, ओके, थैंक यू।